प्यारे बच्चों, आज हम सीखेंगे 20 केक के नाम। प्यारे बच्चों, ये देखो चॉकलेट केक। चॉकलेट केक बच्चों खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होता है। प्यारे बच्चों, ये देखो वैनिला केक। बच्चों, वनीला केक सबसे ज्यादा खाया जाने वाला केक है। प्यारे बच्चों, ये देखो स्ट्रॉबेरी केक। बच्चों, ये बहुत ही स्वादिष्ट होता है। प्यारे बच्चों, ये देखो ब्लैक फॉरेस्ट केक। प्यारे बच्चों, ये देखो रेड वेलवेट केक। प्यारे बच्चों, देखो ओरियो केक। बच्चों, इसमें ओरियो का स्वाद होता है। प्यारे बच्चों, ये देखो पाइनएप्पल केक यानी अनानास वाला केक। प्यारे बच्चों, ये देखो मैंगो केक यानी आम का केक। प्यारे बच्चों, ये देखो कैरेट केक यानी गाजर का केक। प्यारे बच्चों, ये देखो बनाना केक यानी केले वाला केक। प्यारे बच्चों, ये देखो रेनबो केक यानी इंद्रधनुषी केक। प्यारे बच्चों, ये देखो चीज केक। प्यारे बच्चों, ये देखो बटर स्कॉच केक। प्यारे बच्चों, ये देखो कॉफी केक। प्यारे बच्चों, ये देखो लेमन केक यानी नींबू वाला केक। प्यारे बच्चों, ये देखो कोकोनट केक यानी नारियल का केक। प्यारे बच्चों, ये देखो किट कैट केक। प्यारे बच्चों, ये देखो आइसक्रीम केक। प्यारे बच्चों, ये देखो फ्रूट केक।
प्यारे बच्चे, देखो बर्थडे केक यानी जन्मदिन का केक।